बहुत सारे लोगों का ना ब्रेकअप होता है, उसके बाद वो बताऊं क्या करते हैं, वो ऐसे एक्ट करते हैं जैसे चूतिए लोग नहीं होते, दिमाग से पैदल, मिस इन्फॉर्मेशन दिमाग में भरी हुई है। कुछ लोग होते हैं एविडेंसेस देखते हैं और उसके बाद कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। पर जब लॉन्डो का ब्रेकअप हो जाता है और वो चुतिया जाते हैं ना, वो बताऊं क्या करते हैं, कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं और उसके बाद एविडेंस ढूंढते हैं। फॉर एग्जाम्पल फ्लैट अर्थ वाले जो लोग होते हैं, नहीं भाई दुनिया फ्लैट है, ये देखो, ये है। उन्होंने एविडेंस पहले नहीं देखा, उन्होंने पहले सोच लिया और उसके बाद वो एविडेंस उसके हिसाब से ढूंढते हैं। तो गांड से कुछ भी मत निकालो ये कन्विंस करने के लिए अपने आप को कि वो वापस आएगी, उसका ये इंटेंशन था, नहीं भाई वो तो देवी है। मत करो, किसी भी औरत को देवी का दर्जा मत दो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि औरतें देवियां नहीं होती है, अपने ऊपर किसी को इतना मत रखो, स्पेशली अपने पार्टनर को, सिग्निफिकेंट अदर को। बहुत सारे लोगों का ना ब्रेकअप होता है, उसके बाद वो बताऊं क्या करते हैं, वो ऐसे एक्ट करते हैं जैसे चूतिए लोग नहीं होते, दिमाग से पैदल, मिस इन्फॉर्मेशन दिमाग में भरी हुई है। कुछ लोग होते हैं एविडेंसेस देखते हैं और उसके बाद कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। पर जब लॉन्डो का ब्रेकअप हो जाता है और वो चुतिया जाते हैं ना, वो बताऊं क्या करते हैं, कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं और उसके बाद एविडेंस ढूंढते हैं। फॉर एग्जाम्पल फ्लैट अर्थ वाले जो लोग होते हैं, नहीं भाई दुनिया फ्लैट है, ये देखो, ये है। उन्होंने एविडेंस पहले नहीं देखा, उन्होंने पहले सोच लिया और उसके बाद वो एविडेंस उसके हिसाब से ढूंढते हैं। तो गांड से कुछ भी मत निकालो ये कन्विंस करने के लिए अपने आप को कि वो वापस आएगी, उसका ये इंटेंशन था, नहीं भाई वो तो देवी है। मत करो, किसी भी औरत को देवी का दर्जा मत दो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि औरतें देवियां नहीं होती है, अपने ऊपर किसी को इतना मत रखो, स्पेशली अपने पार्टनर को, सिग्निफिकेंट अदर को।